इस कोरोना काल में कफ और जुकाम होना एक आम बात बन गई है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप कोरोना पॉजिटिव भी हैं। तो अगर आपको कफ या जुकाम की शिकायत है तो उसको आप इस फॉर्मूले के जरिए ठीक कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा कि दालचीनी और अदरक को पानी में डालकर उसको अच्छे से बॉईल कर लीजिए, एक स्पेशल काढ़ा तैयार कर लीजिए। एक तरह की चाय आपको तैयार कर लेनी है और उसका आप डेली सुबह शाम सेवन करेंगे तो आपकी जो कफ की प्रॉब्लम है, जुकाम की प्रॉब्लम है, वो भी ठीक होगी और आपकी इम्यूनिटी भी काफी इंप्रूव हो जाएगी। तो इसी तरह की अमेजिंग वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर जरूर से करें।